Hello students, today I am going to revise the next chapter, that is chemical kinetics of chemistry. Now let us start. Chemical kinetics is the branch of chemistry which deals with the study of rate of a chemical reactions. Okay, now how the reaction is proceed in the manner. Okay, now let us start. First is concept of reaction rate. What do you mean by rate of reaction? Rate of reaction means rate of reaction, that is measure of speed with which the reactants are converted into product. Okay, means kitni speed se wo reaction reactant se product mein change ho rahi hai, usko hum kya bolte hain? Rate of a reaction. In the term of amount, the rate of reaction is defined as the rate of change of concentration of reactant or product per unit time. Okay, means rate of reaction, that is equal to change in the amount of reactant or product divided by time taken for the change. ठीक है, divided by time taken for the change. Okay, so this is about the rate of a reaction. Now in term of concentrations, concentration की form में कैसे बोलेंगे बेटा, कि जो rate of reaction होता है that is defined as the change in concentration of reactant or product per unit time. Okay, ये क्या होता है, means rate of reaction that is equal to change in concentration of reactant or product divided by time taken for the change. Now what is the unit of rate of a reaction? देखो बेटा, रेट किसके इक्वल होता है, कंसंट्रेशन बाय टाइम. ठीक है, कंसंट्रेशन क्या होती है, मोल्स पर लीटर, मोल्स पर लीटर. डिवाइड बाय टाइम क्या है, सेकेंड. ओके, डिवाइड बाय टाइम क्या है, सेकेंड. तो मोल्स पर लीटर पर सेकेंड. ओके, ये आ जाएगा बेटा. नेक्स्ट देखो, मोल पर लीटर पर मिनट में भी चेंज कर सकते हैं बेटा, इसको आवर में भी ले सकते हैं टाइम को हम. ठीक है, तो मोल्स पर लीटर पर आवर भी हो सकता है. Now next is, how will you calculate the rate of a reaction in terms of appearance or disappearance? देखो बेटा, rate of reaction क्या है, it is defined as the rate of disappearance in the concentration of reactant or rate of appearance in the concentration of product. Okay, तो ये क्या है अपने, rate of रिएक्शन. अब देखो, सपोज बेटा ए से बी तक जा रहा है, तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या है, द डिक्रीज और डिसअपीयरेंस इन द कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट डिवाइड बाय टाइम टेकन. ओके, और ये कह सकते हो आप कि इंक्रीज इन द कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट डिवाइड बाय टाइम टेकन. सपोज ये रिएक्शन ए से बी है बेटा, देखो यहाँ पे रेट अपना डिक्रीज, मतलब कंसंट्रेशन यहाँ डिक्रीज क्यों होती है, क्योंकि बेटा जब हम ए से बी की फॉर्मेशन करेंगे तो हमारे पास जब ए की कंसंट्रेशन कम होगी और बी की कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी तभी हमारी रिएक्शंस जो है प्रोसीड करेगी. ओके, मींस ए से बी में जाने के लिए क्या होना चाहिए, ए की कंसंट्रेशन कम होनी चाहिए, बी की कंसंट्रेशन ज़्यादा होनी चाहिए. ठीक है, तो हम यही लेते हैं बेटा, जब ए कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट डिक्रीज होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, डिसअपीयरेंस इन द कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट. और जब बी की कंसंट्रेशन हमारे पास इंक्रीज होती है तो हम बोलते हैं इंक्रीज इन द कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट. ओके, ये आ जाता है. नाउ रेट ऑफ रिएक्शन दैट इज इक्वल टू माइनस डेल्टा ए बाय डेल्टा टी. ठीक है, दैट इज इक्वल टू प्लस डेल्टा बी बाय डेल्टा ये आ जाएगा, मींस चेंज इन कंसंट्रेशन डिवाइड बाय टाइम नीडेड फॉर द चेंज. ठीक है, डिवाइड बाय टाइम नीडेड फॉर द चेंज. ओके, ये आ जाएगा. नाउ व्हाट आर द टाइप्स ऑफ रिएक्शन दैट डिपेंड ऑन द टाइम इंटरवल. देखो बेटा, डिपेंडिंग अपॉन द टाइम इंटरवल, when the change in the amount of reactant and product that is measured, then the rate reaction that can be classified into
two main classes. First is average rate of reaction and second is instantaneous rate of reaction. How will you define the average rate of a reaction? Dekho beta. Average rate of reaction means the rate of change of concentration of reactant or product over a specified measurable period of time. जैसे बेटा A से B में जा रहे हैं तो A1 और A2 दोनों की concentration क्या है? जब concentration reactant की A है at time T1 पे and time T2 पे, तो जो rate of reaction है in terms of reactant in time interval T1 minus T2 that is given by, क्या है देखो, average rate of reaction क्या है? Change in concentration of A divided by time T. अब concentration A की क्या है बेटा? A2 minus A1 है, A2 minus A1 ये आ जाएगा. और आपका टाइम इंटरवल कितना है? टाइम इंटरवल आपका क्या है? T2 minus T1 हो जाएगा. ओके तो अब डेल्टा, डेल्टा किस लिए होता है बेटा? चेंज इन कंसंट्रेशन, चेंज इन कंसंट्रेशन ऑफ A डिवाइड बाय चेंज इन कंसंट्रेशन ऑफ टाइम T. ओके तो डेल्टा A का मतलब क्या है बेटा? कंसंट्रेशन, फाइनल कंसंट्रेशन माइनस इनिशियल कंसंट्रेशन. ऐसे ही टाइम का है बेटा, T2 minus T1, it means initial final concentration minus में initial concentration. ओके तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं बेटा? एवरेज कंसंट्रेशन मीन्स एवरेज रेट ऑफ अ रिएक्शन मीन्स जो भी रिएक्टेंट की या प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में चेंज आता है ओवर ए स्पेसिफाइड मेजरेबल पीरियड ऑफ टाइम के अंदर, उसी को हम क्या बोलते हैं? एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन बोलते हैं. ओके नाउ नेक्स्ट इज, अगर बेटा ए की कंसंट्रेशन में क्या होता है हमारे पास, ए की कंसंट्रेशन में ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू ए टू कंसंट्रेशन, देन हम नेगेटिव साइन यूज करते हैं. ओके सेम आगे, इफ बी वन एंड बी टू बी द कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट बी एट टाइम टी वन एंड टी टू, then the rate of reaction in terms of product B that is given by, देखो बेटा average rate of reaction क्या होती है? change in concentration of product divided by time taken. okay अब बेटा concentration of B कितना है? आप देखोगे final minus initial, तो B2 minus B1 divide में T2 minus T1. okay तो इसको हम क्या बोलेंगे? delta B by delta T. ओके प्लस साइन आ जाएगा यहाँ पे. ये कब होता है प्लस साइन बेटा? जब B2 की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है B1 से, ठीक है, तभी हम पॉजिटिव साइन यूज़ करते हैं. ओके तो ये हमें ध्यान रखना है. नेक्स्ट है बेटा इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन. देखो क्या होता है इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन, मीन्स एक पार्टिकुलर टाइम इंटरवल में किसी भी रिएक्टेंट या प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में जो चेंज आता है उसको हम बोलते हैं इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ अ रिएक्शन. ठीक है, मीन्स द रेट ऑफ चेंज इन द कंसंट्रेशन ऑफ एनी वन ऑफ द रिएक्टेंट और प्रोडक्ट एट ए पार्टिकुलर टाइम. It gives the tendency of the reactions at a particular point of time during the course. Okay, means जो भी एक particular time में concentration में change आता है उसको हम क्या बोलते हैं? Instantaneous rate of reaction. Instantaneous rate that is equal to average rate means dx by dt that is equal to dx. क्या होता है बेटा? जितनी भी small means very small change इन द कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, और dt means वेरी स्मॉल चेंज इन टाइम means कम टाइम, बहुत हल्का सा चेंज होता है means, ठीक है, means डेल्टा t इज इक्वल टू जीरो. ओके means वेरी स्मॉल चेंज होता है. इंस्टेंटेनियस रेट एवरेज रेट के इक्वल होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा हल्का सा चेंज होता है. देखो बेटा हाउ विल यू एक्सप्रेस द रेट ऑफ अ रिएक्शन. अब मैं कोई एक इक्वेशन देती हूँ आपको, उसकी रेट ऑफ डिसअपीरेंस और अपीरेंस बतानी है. ठीक है, देखो सबसे पहले ये है आपका ए ए प्लस बी बी, ये स्मॉल ए स्मॉल बी स्मॉल सी स्मॉल डी क्या है? आपके कॉफिशियंट हैं. ठीक है, ए ए मिल ए प्लस बी मिल के क्या बनाते हैं? सी प्लस डी बनाते हैं. ठीक है, देन हाउ विल यू राइट द रेट ऑफ अ रिएक्शन? रेट इज इक्वल टू माइनस वन बाई ए डी ए बाई डी टी, ये बन जाएगा बेटा. ठीक है, जो कंसंट्रेशन ऑफ
ए डिवाइड में डी टी हो जाएगा। अब माइनस वन बाय ए क्यों लिखा है, क्योंकि ये हमें क्या करना है, इसमें माइनस इसलिए लिखा है क्योंकि डिसअपीरेंस है, ठीक है। तो ये आ जाएगा, जो भी आपका कोफिशियंट होगा वो वन डिवाइड में कोफिशियंट हो जाएगा आपका, ठीक है। अब बी का लेते हैं बेटा हम, ये आ जाएगा माइनस वन बाय बी डी बी बाई डी टी। सी आ जाएगा प्लस वन बाय सी डी सी बाई डी टी। डी आ जाएगा प्लस वन बाय डी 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 बाई डी टी, ये आ जाएगा, ओके। अब देखो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए क्या है, माइनस डी ए बाई डी टी इज इक्वल टू ए इंटू रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, क्योंकि हमारे पास ये इसके इक्वल है, ठीक है। नेक्स्ट है डिसअपीयरेंस ऑफ बी, माइनस डी बी बाई डी टी इज इक्वल टू बी इंटू रेट ऑफ रिएक्शन। रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ सी प्लस डी सी बाई डी टी इज इक्वल टू सी इंटू रेट ऑफ रिएक्शन। डी की कैसे निकालेंगे बेटा, प्लस डी डी बाई डी टी इज इक्वल टू डी इंटू रेट ऑफ अ रिएक्शन। तो बाय द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला यू कैन इजीली फाइंड आउट द रेट ऑफ डिसअपीयरेंस और अपीयरेंस ऑफ एनी केमिकल रिएक्शंस, ओके। नाउ नेक्स्ट इज रेट लॉ एंड रेट लॉ इक्वेशन। देखो बेटा क्या होता है रेट लॉ, कोई भी हम जर्नल इक्वेशन लिखते हैं, ए ए प्लस बी बी इज गिव राइज टू प्रोडक्ट, तो अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ मास एक्शन क्या कहता है कि जो रेट होता है दैट इज प्रोपोर्शनल टू ए कंसंट्रेशन ऑफ ए, ए की कंसंट्रेशन की पावर ए और बी की कंसंट्रेशन की पावर क्या आ जाती है, बी आ जाती है, ठीक है। तो ये बेटा रेट इज इक्वल टू, यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी साइन रिमूव करोगे तो क्या आ जाएगा, के आ जाएगा, के एन टू में कंसंट्रेशन ऑफ ए की पावर ए, कंसंट्रेशन ऑफ बी की पावर बी, वेयर के इज द वेलोसिटी कांस्टेंट, के क्या है आपकी वेलोसिटी कांस्टेंट है, ओके। नाउ एक्सपेरिमेंटली इट इज ऑब्जर्व दैट द रेट ऑफ दिस रिएक्शन दैट मे और मे नॉट बी डिपेंड अपन ऑल द कंसंट्रेशन टर्म्स ए एंड ऑल द कंसंट्रेशन टर्म्स बी, इन पे डिपेंड नहीं करती, जितने भी ए की कंसंट्रेशन और टर्म ए पे डिपेंड नहीं करती, बी की कंसंट्रेशन टर्म्स बी पे डिपेंड नहीं करती, ओके। ये एक्सपेरिमेंटली माना गया है, ठीक है। अब हम एक रिएक्शन लेके देखते हैं। सपोज एक्सपेरिमेंटली द रेट ऑफ रिएक्शन इज फाउंड टू डिपेंड ऑन एक्स कंसंट्रेशन, ठीक है, टर्म ऑफ ए एंड वाई कंसंट्रेशन टर्म्स ऑफ बी, ठीक है, इन पर डिपेंड कर रही है। हाउ विल यू राइट दिस टाइप ऑफ इक्वेशंस, तो बेटा रेट क्या बन जाएगा, रेट इज इक्वल टू कंसंट्रेशन ऑफ ए जो डिपेंड कर रही है एक्स पे, कंसंट्रेशन ऑफ बी जो डिपेंड कर रही है वाई पे, ठीक है। तो एक्स का ऑर्डर क्या है, एक्स x is the order with respect to a and y is the order with respect to b, तो rate किसके इक्वल आ जाएगा, rate is equal to k, ये proportionality sign बेटा हम यहाँ से remove करेंगे, k आ जाएगा a की power x into b की power y, okay, ये आ जाएगा। now where a and b that are the molar concentration of a and b and k is constant, this is called as the rate constant, okay. Now this expression is called as the rate law, isko hum kya bolte hain, rate law. Kya hota hai rate law, the mathematical expression which represent experimentally measured the rate of reaction in terms of concentration of reacting species which influence the rate of a reaction, theek hai, means इट इज़ द मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जो क्या रिप्रेजेंट करता है बेटा, रेट ऑफ रिएक्शन को रिप्रेजेंट करता है इन टर्म्स ऑफ कंसंट्रेशन टर्म्स, इन टर्म्स ऑफ कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टिंग स्पीसीज, ओके। सो दिस इज कॉल्ड एज द रेट लॉ, ओके। नाउ नेक्स्ट इज नाउ इफ ऑल द कंसंट्रेशन टर्म्स दैट आर टेकन एज यूनिटी, कब होता है बेटा, जब कंसंट्रेशन ऑफ ए एंड कंसंट्रेशन ऑफ बी यू आर टेकिंग वन मोल, अगर एक मोल पर लीटर अगर आप उसे लेते हो तो। अब रेट किसके इक्वल है, रेट रेट कांस्टेंट के इक्वल हो जाता है, और रेट कांस्टेंट को कैसे डिफाइन करोगे बेटा, इट इज़ द रेट ऑफ रिएक्शन व्हेन द कंसंट्रेशन ऑफ ईच रिएक्टेंट इज टेकन एज यूनिटी, ओके। सो दिस इज कॉल्ड एज द रेट कांस्टेंट।
नाउ व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेट कांस्टेंट की, क्या होता है रेट कांस्टेंट? रेट कांस्टेंट क्या है बेटा? जो क्या मेज़र करता है? रेट ऑफ रिएक्शन को मेज़र करता है। जितनी वैल्यू रेट कांस्टेंट की ज़्यादा होगी उतनी ही हमारी रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगी बेटा? फास्ट होगी, ठीक है। सेकेंड थिंग ये है कि जो वैल्यू रेट कांस्टेंट के है वो डिपेंड करता है, वो डिफरेंट होता है बेटा फॉर डिफरेंट रिएक्शंस, ठीक है। वैल्यू ऑफ रेट कांस्टेंट दैट इज़ डिफरेंट फॉर द डिफरेंट रिएक्शन, सो इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज द स्पेसिफिक कांस्टेंट। इसको हम क्या बोलते हैं? स्पेसिफिक कांस्टेंट बोलते हैं। नाउ नेक्स्ट इज फॉर ए पार्टिकुलर रिएक्शंस द वैल्यू ऑफ रेट कांस्टेंट दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, ठीक है। रेट कांस्टेंट की वैल्यू जो होती है वो कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे इंडिपेंडेंट होती है, सो दिस इज कॉल्ड एज द जीरो ऑर्डर रिएक्शन। इसको हम क्या बोलते हैं? जीरो ऑर्डर रिएक्शन बोलते हैं बेटा। मीन्स जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पे डिपेंड ना करे, ठीक है। नाउ नेक्स्ट इज ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। ऑर्डर क्या होता है? देखो बेटा, वेन द सम ऑफ कंसंट्रेशन टर्म्स ऑन विच रेट ऑफ रिएक्शन एक्चुअली डिपेंड्स एज द ऑब्जर्व्ड एक्सपेरिमेंटली, इसको हम ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। मीन्स जो भी आपकी कंसंट्रेशन टर्म्स हम यूज़ करते हैं, जैसे सपोज आपने रेट लिखा भी, रेट इज इक्वल टू के कंसंट्रेशन ऑफ ए की पावर एक्स, तो एक्स क्या है बेटा? एक्स इज द ऑर्डर विद रिस्पेक्ट टू कंसंट्रेशन टर्म्स, दैट इज ए, ओके। मीन्स जो भी आपके पास कंसंट्रेशन टर्म्स पे वैल्यूज आती हैं उनका क्या करना है? हमें सम करना है, उनकी पावर का सम करना है, ठीक है। आप इसको शॉर्ट फॉर्म में कह सकते हो द पावर टू विच द कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट दैट इज रेज्ड इन द रेट लॉ इक्वेशंस, मींस वो पावर जिसमें रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन जो होती है वो रेट लॉ इक्वेशंस में ऐड होती है, ठीक है। रेट लॉ इक्वेशंस जो हम लिखते हैं उसमें कंसंट्रेशन टर्म्स की जो पावर है बेटा उसको हम यूज़ करते हैं, उसी से हम ऑर्डर को फाइंड आउट करते हैं, ओके। सपोज ये लिखा एम ए प्लस एन बी गिव राइज टू प्रोडक्ट, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि जो रेट है दैट इज़ इक्वल टू कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, ओनली रिएक्टेंट, इसकी पावर एम है बेटा और बी की पावर कितनी है? एन। तो हमारे एन, एम और एन ये क्या है? ये हमारे ऑर्डर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इट मीन्स जो पावर है तो ऑर्डर क्या आ जाएगा? दोनों का सम करना है हमें, एम प्लस एन, दिस इज द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ओके। नाउ नेक्स्ट इज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रेट ऑफ रिएक्शन एंड द रेट कांस्टेंट, क्या होती है बेटा रेट ऑफ रिएक्शन? रेट ऑफ रिएक्शन इज द रेट ऑफ चेंज इन द कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट पर यूनिट टाइम। रेट कांस्टेंट क्या है बेटा? इट इज़ अ कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इन द रेट लॉ इक्वेशंस एंड इट इज़ इक्वल टू द रेट ऑफ अ रिएक्शन व्हेन द वन मोलर कंसंट्रेशन ऑफ ईच रिएक्टेंट इज टेकन एज यूनिटी, ओके। ये बनता है। नाउ नेक्स्ट इज द रेट ऑफ रिएक्शन एट एनी इंस्टेंट ऑफ टाइम दैट डिपेंड्स ऑन द मोलर कंसंट्रेशन, ये डिपेंड करता है मोलर कंसंट्रेशन पे। और रेट कांस्टेंट क्या होता है? इट इज़ ए कांस्टेंट फॉर ए पार्टिकुलर रिएक्शन एट ए पार्टिकुलर टेम्परेचर एंड इट मे और मे नॉट डिपेंड ऑन द कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, ठीक है। ये डिपेंड भी कर सकता है और इंडिपेंडेंट भी होता है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट में। नाउ नेक्स्ट इज व्हाट आर द यूनिट्स ऑफ रेट कांस्टेंट, रेट ऑफ अ रिएक्शन। रेट ऑफ अ रिएक्शन की यूनिट क्या होती है बेटा? रेट ऑफ अ रिएक्शन दैट इज इक्वल टू कंसंट्रेशन बाय टाइम। कंसंट्रेशन क्या होती है बेटा? मोल्स पर लीटर, या आती है मोल पर लीटर और टाइम आता है सेकेंड, ठीक है। तो मोल पर लीटर पर सेकेंड और यू कैन से दैट मोल्स पर लीटर पर टाइम, ओके। नाउ नेक्स्ट इज रेट कांस्टेंट, इसकी जो यूनिट होती है बेटा दैट डिपेंड्स ओनली ऑन द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ये रिएक्शन के ऑर्डर पे डिपेंड करती है कि ऑर्डर वन है, टू है, जीरो है, कैसा ऑर्डर है, ठीक है। ये आ जाएगा आपको। नाउ नेक्स्ट इज
मोलिकुलरिटी ऑफ अ रिएक्शन. क्या होता है बेटा मोलिकुलरिटी ऑफ अ रिएक्शन? देखो जितने नंबर ऑफ एटम्स, आयंस और मोलिक्यूल्स जो एक दूसरे को कलाइड करने में चाहिए होते हैं हमें, ठीक है, ताकि हमारी रिएक्शंस क्या हो, प्रोसीड हो, ठीक है. मीन्स द मोलिकुलरिटी ऑफ अ रिएक्शन दैट इज सिंपली द नंबर ऑफ रिएक्टिंग स्पीसीज टेकिंग पार्ट इन अ सिंपल रिएक्शन. कितनी नंबर ऑफ रिएक्टिंग स्पीसीज हमारी सिंपल रिएक्शन में टेक पार्ट करती हैं या सिंगल स्टेप में प्रेजेंट होती हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, मोलिकुलरिटी बोलते हैं, ठीक है बेटा. अब मोलिकुलरिटी कभी भी ज़ीरो नहीं होती, क्योंकि कुछ ना कुछ रिएक्शंस वहाँ पे रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में चेंज होगा तो हमारी रिएक्शंस कुछ प्रोसीड होगी, तो वो डिपेंड करती है आपकी मोलिकुलरिटी पे. ओके, तो मोलिकुलरिटी कभी भी क्या नहीं होती, ज़ीरो नहीं होती है. इट शुड बी 1, 2, or 3, दैट डिपेंड्स ऑन द नंबर ऑफ रिएक्टेंट. ओके, सपोज फर्स्ट इज डीकम्पोजिशन ऑफ O2F2. ओके, इन दिस इक्वेशन व्हाट इज द मोलिकुलरिटी बेटा, O2F2 दैट गिव राइज टू O2+F2. मीन्स द मोलिकुलरिटी ऑफ अ रिएक्शन दैट इज 1. यहाँ पे 1 है. 1 का मतलब क्या है बेटा, कि यहाँ पे केवल एक ही मोल्स जो होते हैं, नंबर ऑफ एटम्स, आयंस और मोलिक्यूल्स कितने हैं जो कोलाइड कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, तभी हमारी रिएक्शन प्रोसीड हो रही है. तो इसमें हम क्या लेंगे, 1 लेंगे बेटा, और 1 लेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगी यूनिमोलिकुलरिटी. देन द मोलिकुलरिटी ऑफ अ रिएक्शन दैट इज 1, दिस इज कॉल्ड एज द यूनिमोलिकुलर रिएक्शंस. ओके, नाउ नेक्स्ट इज द डिसोसिएशन ऑफ HI. नाउ द बैलेंस्ड, द डिसोसिएशन ऑफ HI मीन्स द बैलेंस्ड इक्वेशन दैट इज 2HI दैट गिव राइज टू H2+I2. मीन्स द मोलिकुलरिटी इज 2, बिकॉज द नंबर ऑफ एटम्स, आयंस और मोलिक्यूल्स दैट मस्ट रिएक्ट ईच अदर एंड टू हो अ केमिकल रिएक्शन. सो दिस रिएक्शन इज कॉल्ड एज द बाई मोलिकुलर रिएक्शंस बिकॉज इट्स मोलिकुलरिटी इज 2. ओके, नाउ नेक्स्ट इज रिएक्शन बिटवीन NO एंड O2. देखो इन दिस रिएक्शन 2NO+O2 गिव राइज टू 2NO2, देन द मोलिकुलरिटी इज 3. यहाँ पे हमारी जो मोलिकुलरिटी है दैट इज 3. इट दिस रिएक्शन इज कॉल्ड एज द ट्राई मोलिकुलर रिएक्शंस. ओके, बिकॉज इट डिपेंड्स ऑन द टू टाइप ऑफ रिएक्टेंट्स, फर्स्ट इज 2 मोल्स ऑफ NO एंड सेकेंड इज O2, तो टोटल इज 3 बेटा. सो इट्स नंबर ऑफ एटम्स हेयर दैट टेक पार्ट इन द केमिकल रिएक्शंस दैट इज ऑलवेज 3, देन द मोलिकुलरिटी इज ऑल्सो 3. सो दिस रिएक्शन इज ऑल्सो कॉल्ड एज द ट्राई मोलिकुलर reactions. Okay, now there are many reactions in which all the atoms, ions or molecules that are represented in the balanced chemical reactions that may not come together to collide simultaneously. Okay, now the example of this type of reaction that is 5Br+BrO3+6H+, and it will give rise to 3Br2+3H2. Means it is impossible for all the 12 ions of the reactant to come together simultaneously to collide. ठीक है, अभी एक साथ देखो बेटा, 5 यहाँ पे है, 1 यहाँ पे है और 6 यहाँ पे, तो इनको एक साथ कोलाइड करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है. तो इस वजह से हम क्या करते हैं बेटा, हम इन 12 आयंस जो होते हैं रिएक्टेंट्स के, इनको क्या करते हैं, एक नंबर ऑफ स्टेप्स में इनके रिएक्शंस प्रोसीड कराते हैं. ठीक है, मींस दिस टाइप ऑफ रिएक्शन दैट आर सपोज टू टेक पार्ट इन द सीक्वेंस ऑफ द नंबर ऑफ स्टेप्स, नंबर ऑफ स्टेप्स में हम इनके सीक्वेंस में लेते हैं. नाउ ईच ऑफ दीज स्टेप रिएक्शन दिस इज कॉल्ड एज एलिमेंट्री रिएक्शंस. मींस जो सिंगल स्टेप में होती है उसको हम एलिमेंट्री रिएक्शन बोलते हैं, और जो मोर देन वन स्टेप में रिएक्शंस होती है उसको हम कॉम्प्लेक्स रिएक्शन बोलते हैं. ठीक है, नाउ द मोलिकुलरिटी को कैसे डिफाइन करोगे, इट इज मोलिकुलरिटी कैन बी डिफाइन ओनली फॉर एलिमेंट्री रिएक्शंस ओनली. एलिमेंट्री मीन्स सिंगल स्टेप रिएक्शंस होती हैं ये. ओके, नाउ इट हैज़ नो मीनिंग फॉर द कॉम्प्लेक्स रिएक्शन. ठीक है, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन आपकी मोर देन वन स्टेप्स में होती है बेटा, जहाँ पे ज़्यादा आयंस कोलाइड करते हैं तो वहाँ पे हम सिर्फ सिंगल स्टेप में ही रिएक्शंस प्रोसीड करते हैं, अदरवाइज फिर वो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन में चेंज हो जाती है. ठीक है, तो हमारा एक ही जो स्टेप होता है वही आपका रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता था, दैट इज द स्लोवेस्ट स्टेप. ओके, नाउ
the complex reactions which depends on the rate of reactions and which depends only on the slowest step. So slowest step is the rate determining step. Okay, beta. Now next is molecularity and the order. Means what is the difference between molecularity and order? Molecularity kya hoti hai beta? Number of reacting species that take part in a chemical reactions. Okay, and order kya hai? Order is the sum of power of concentration terms in the rate law equations. Okay, ye aa jata hai. Now molecularity kya hoti hai beta? Molecularity ek theoretical value hai jisko hum determine karte hain ek single step reaction se. ठीक है. और ऑर्डर क्या है? ऑर्डर को हम एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन करते हैं. ऑर्डर इज एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड वैल्यूज. ओके, नाउ मोलिकुलरिटी में कुछ नेचुरल नंबर्स वैल्यूज होती हैं जैसे 1, 2, 3. ऑर्डर क्या होता है? ऑर्डर में फ्रैक्शनल वैल्यूज होती हैं जैसे कि हमारे पास 1/2 या फिर 3/2 ऐसे भी आ जाता है. फ्रैक्शनल वैल्यूज भी हमारे पास प्रेजेंट होती हैं ऑर्डर में. नाउ नेक्स्ट इज मोलिकुलरिटी कैन नेवर बी ज़ीरो. कभी भी ज़ीरो नहीं होती बिकॉज कोई भी रिएक्शन प्रोसीड होती है तो बेटा उसमें एक या दो आपके रिएक्टेंट्स प्रेजेंट होते हैं. नाउ ऑर्डर, ऑर्डर जो होता है दैट कैन बी ज़ीरो. ऑर्डर हमेशा ज़ीरो हो सकता है. ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट नंबर 5, द मोलिकुलरिटी ऑफ अ कॉम्प्लेक्स रिएक्शन दैट हैज़ नो मीनिंग. कॉम्प्लेक्स रिएक्शन में मोलिकुलरिटी का कोई मीनिंग नहीं होता. ये ओनली डिपेंड करती है एलिमेंट्री स्टेप पे. ओनली एलिमेंट्री स्टेप मीन्स इट डिपेंड्स ओनली ऑन सिंगल स्टेप. सिंगल स्टेप पे ही ये रिएक्शन प्रोसीड होती है. नाउ नेक्स्ट इज ऑर्डर. ऑर्डर इज सेम फॉर द होल ऑफ द रिएक्शंस. मीन्स नो मैटर इट इज सिंपल और द कॉम्प्लेक्स रिएक्शन. ठीक है, ऑर्डर हर रिएक्शंस के लिए सेम होता है बेटा. ठीक है, चाहे वो अपनी एलिमेंट्री हो चाहे वो आपकी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन हो. ओके, सो दिस इज अबाउट द मोलिकुलरिटी एंड ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. नाउ नेक्स्ट इज सूडो ऑर्डर रिएक्शंस. देखो बेटा, सूडो ऑर्डर रिएक्शंस कौन सी होती हैं बेटा? जो देखने में आपको हायर ऑर्डर लगती हैं बट इट इज़ एक्चुअली ऑफ लो ऑर्डर रिएक्शंस. मीन्स देखने में आपको हायर ऑर्डर लगेंगी बट इट इज़ एक्चुअली ऑफ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. ठीक है, लाइक दिस. देखो बेटा, ये वो रिएक्शंस होती हैं जहाँ पे जो देखने में हायर होती है बट दे फॉलो द लोअर ऑर्डर काइनेटिक्स. दिस इज कॉल्ड एज सूडो ऑर्डर रिएक्शंस. इन केस ऑफ एलिमेंट्री रिएक्शंस, एलिमेंट्री रिएक्शन मीन्स जो एक ही स्टेप में कंप्लीट होती हैं, द ऑर्डर एंड मोलिकुलरिटी दैट आर आइडेंटिकल्स मीन्स दोनों ही क्या होती हैं, सेम होती है. तो ए से बी जाते हैं बेटा, बी से ये प्रोडक्ट बनता है. एंड इसमें क्या होता है, जो रिएक्टेंट बी होता है उसको हम एक्सेस, लार्ज एक्सेस में लेते हैं. तो इस वजह से जो एलिमेंट्री रिएक्शंस होती हैं जिनमें रेट लॉ को हम क्या लिखते हैं, रेट इज इक्वल टू के इनटू कंसंट्रेशन ऑफ ए इनटू कंसंट्रेशन ऑफ बी. अब बी हमारा लार्ज एक्सेस में प्रेजेंट होता है सो इट्स कंसंट्रेशंस दैट प्रैक्टिकली कॉन्स्टेंट ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ रिएक्शन. देन द रेट लॉ दैट इज इक्वल टू, रेट इज इक्वल टू के डैश ए. ये इसके इक्वल आ जाता है बेटा. बिकॉज बी इज प्रेजेंट इन लार्ज एक्सेस सो इट कैन बी रिमेन, इट्स कंसंट्रेशन दैट रिमेन्स कॉन्स्टेंट. तो उसको हम यूज नहीं करते. ओके, नाउ नेक्स्ट इज, तो हमारा बेटा यहाँ पे जो न्यू रेट कॉन्स्टेंट होता है दैट इज के डैश, दैट इज इक्वल टू के इन टू कंसंट्रेशन ऑफ बी. मीन्स द एक्चुअल ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन दैट इज द सेकेंड ऑर्डर. बट देखने में तो ये सेकेंड ऑर्डर होनी चाहिए बट एक्चुअली इट इज ऑफ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. बट क्या है, ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है. ओके, सो दिस रिएक्शन इज कॉल्ड एज द सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. ओके, नाउ नेक्स्ट इज हाइड्रोलिसिस ऑफ एन एस्टर. एस्टर की हाइड्रोलिसिस कैसे करते हैं? देखो भाई, ये आपका क्या है, एस्टर है CH3COOC2H5. जब इसमें वाटर ऐड करते हैं लार्ज एक्सेस में तो इसमें आ जाता है CH3COOH प्लस C2H5OH. तो इस केस में क्या होता है बेटा, हम ये दो लेते हैं रिएक्टेंट के. ठीक है, एक तो एस्टर और एक लेते हैं वाटर. ठीक है, दोनों चीज़ें लेते हैं तो हम रेट लॉ को कैसे निकालते हैं? तो रेट लॉ फॉर अ रिएक्शन इज कैन बी रिटर्न, किस फॉर्म में लिखते हैं? देखो बेटा, रेट इज इक्वल टू, किस फॉर्म में लिखते हैं? रेट इज इक्वल टू के इनटू कंसंट्रेशन ऑफ एस्टर मींस इथाइल एसीटेट
इनटू में वाटर, ठीक है. व्हेन द वाटर इज प्रेजेंट इन लार्ज एक्सेस, अगर वाटर लार्ज एक्सेस में प्रेजेंट है देन इट्स कंसंट्रेशन रिमेन्स कॉन्स्टेंट, उसको हम कॉन्स्टेंट रख लेते हैं. देन द एबो रेट लॉ किसके इक्वल आ जाएगा बेटा, इट मीन्स द रेट इज इक्वल टू के डैश इनटू कंसंट्रेशन ऑफ इथाइल एसिटेट, ठीक है. मीन्स एक्चुअली दिस रिएक्शन इज ऑफ सेकेंड ऑर्डर बट इन प्रैक्टिस इट फॉलो द फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स, सो इट इज कॉल्ड एज द सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस. ओके, नाउ स्टूडेंट्स यू हैव टू रिवाइज ऑल दिस टॉपिक्स ऑफ केमिकल काइनेटिक्स. थैंक्स.